Good morning, everyone. So I'm going to continue with the lecture. In meanwhile, rest of the students join. I'm just going to write what we already did yesterday. So we were doing polar graphing, and then in that we had done few questions. So this was the curve which I draw. R is equal to 1 minus sine theta. And this we figured out is turning out to be a cardioid. This was this one. And then I gave you to try these questions, 1 plus sine theta, 1 minus cos, and 1 plus cos theta. So all of them will be cardioids. I'm respectively drawing their curves, and they are very easy. So you do try them yourselves if you have not tried so far. So 1 plus sine theta will be this one. This will also be having symmetry with respect to y-axis. 1 minus cos theta. So the tangent of 1 minus cos theta will be at the line theta equals to 0. So this will be having symmetry with respect to x-axis. And 1 plus cos theta will be this one, right? So this is 1 minus sine. And this is 1 plus cos. So all of these are four cardioid families. So they make a family known as cardioids. So if you get any curve, say 3 plus 3 cos theta, or 3 minus 3 sine theta, or say half plus half cos theta. So that means what I'm trying to say, if you get a curve like a plus minus b cos theta, or a plus minus b sine theta, where a is equal to b, right? So plus minus is included here. If a is equal to b here, or you can say mod of a is equal to mod of b, so they are same, 3, 3, half, half, 2, 2. They are real numbers. So in that case, the answer is always going to be a cardioid. So ye 3 plus 3 cos theta will look like 1 plus cos theta. It will be although bigger in size, right? But the symmetries and everything are going to remain same. So this is just additional information. So you know all the steps. Whenever you get a curve, you need to follow all the steps to draw this one. So this was simple curve, cardioid. And then I did another question. R is equal to 2 cos theta. So this was basically turning out to be a circle. You can verify that it is actually a circle by converting them it into the Cartesian system. So like very easy, you can verify. R square is 2r cos theta. So x square plus y square is 2x, right? So x square minus 2x plus y square is, sorry, not, yeah, 2x. Is equal to 0. And then now you can complete the square and figure out what is going to be the radius and what is going to be this 2x plus 1 plus y square is equal to 1. So this will make it x minus 1 whole square plus y square is this. So this is an equation of a circle with center at 1 comma 0 and radius 1 unit, right? Means this is just additional. You don't need to do that, but I'm validating what we got. So we actually got a circle. This was 2 comma 0. So obviously the center is at 1 comma 0. So this was automatically coming. Right. So that is 2 cos theta. So in this case, what was the special thing? It has a symmetry with respect to x-axis. So we choose the domain from 0 to pi. And then we continued with the values. So if anybody is having still doubt, I'm saying you hold on. Today we are going to do more and more examples of graphing. So aapke jo bhi doubts hain, questions ke baad clear ho jayenge, right? So let me do the next question. Because it's not about a specific question you have to learn. It's about the general technique which you have to master. So I'm doing more examples. So aapke jo rest of the doubts hain, clear ho jayenge.
So we have already done this too. So let me take the next question, which is r square. Pranshu, to answer your question, it is just one circle is the answer. The symmetry is with respect to x axis. There are, it's not two circle. सेमीसर्कल बनता है अगर आप डोमेन चूज करते हो 0 to π, उसके बाद ऑटोमेटिकली विद सिमेट्री इट गेट्स कंप्लीटेड, सॉरी विद π/2 पे देर विल नॉट बी टू सर्कल्स. लेट मी जस्ट टेल यू, देर विल नॉट बी टू सर्कल्स, इट इज जस्ट वन सर्कल. जब हमने 0 to π लिया था तो π/2 पे ये 0 में हो गया था. उसके बाद व्हाट वाज हैपनिंग, द पॉइंट स्टार्टेड केम इन दिस डायरेक्शन बिकॉज हमने डोमेन 0 to π लिया था, बट जो ये वाले एंगल्स थे सेकेंड क्वाड्रेंट में उनके पॉइंट्स इधर नहीं आके इधर आ रहे थे बिकॉज नेगेटिव आर वैल्यूज आ रही थी. तो अपने आप वो पूरा हो गया है, हमें सिमिट्री को यूज करने की जरूरत ही नहीं पड़ी इस केस में. वट एवर वॉज above the x-axis, automatically it got reflected below the x-axis, right? So, इसको दोबारा से further इसका कोई, अब x-axis symmetry है ना, y तो नहीं है कि आप इधर भी बना दो, इधर नहीं है, it's just a complete circle only. So, this might happen in many of the questions, कि चाहे हमारा domain half है, but वो curve पूरा बन जाएगा. उसके बाद आप देखोगे, अच्छा symmetry use करना है, x-axis symmetry है, तो automatically उसने वो cover up कर लिया है. Automatically x-axis symmetry has been taken care of by the curve itself. Right? So, let me do the next question. So, the next question which I am going to take up is r is equal to half plus cos theta. So this is different from cardioid family, right? Ye third example hai. Cardioid was like 1 plus cos theta. Means this and this coefficient should be same. Yahan pe ye half hai, ye different hai. So it's like additional thing I'm telling you. A cardioid nahi banega, but let's see what it is going to be. So repeating all the steps very quickly. So I'm now writing the answer because now you know how to check the symmetry. So you will get x-axis symmetry. The detailed steps are done in my notes. You can verify your calculations from there. So I'm just telling you, this curve will be symmetric about x-axis. You have to do the symmetry test in the similar way as we did in the yesterday's class. So you'll get only x-axis symmetry, no y-axis and no pole symmetry. Second step is you put r is equal to 0. So you put r is equal to 0. So this half plus cos theta is equal to 0 gives you cos theta is minus half. So we know when does cos theta is minus half? So cosine is negative. So cosine is negative means theta is lying in either second or third quadrant. Because second or third quadrant mein cos jo hai negative hota hai. So aap solve karoge, you will get these two angles. Aap ek bhi likhoge, that is sufficient. So these two lines will be the acting at tangents at pole. Right, so that means 0 to 2π, पूरे इंटरवल में, पूरे डोमेन में ये जो कर्व है दो बारी पोल से पास करेगा, and these two will be the tangents. So we will see that automatically. So r is definitely becoming 0. That means this curve is passing through the pole. And then the third step, अब हमें टेबल बनाना है और वैल्यूज जो है उसमें लिखनी है. सो आपकी कौन सी सिमिट्री है? एक्स एक्सिस सिमिट्री. सो आई विल बी चूजिंग द डोमेन 0 to π. हम एक्स एक्सिस के ऊपर बनाएंगे, ऑटोमेटिकली उसको रिफ्लेक्ट कर देंगे नीचे. सो लेट मी मूव टू द नेक्स्ट पेज. आई नीड स्पेस टू ड्रॉ दिस वन. सो 0 to π में है, मैं ज्यादा पॉइंट चूज कर रही हूँ. आई एम नॉट जस्ट चूजिंग द स्टैंडर्ड एंगल्स. सो थीटा, sorry, yeah, theta, and this is r, which is half plus cos theta. So I'm directly writing the values. Aap later on calculator se verify kar sakte ho. To 0 to π mein I'm choosing π/6, π/4, π/3, π/2, 2π/3, 3π/4, 5π/6 and π. So this is just a different question. So I'm giving you the idea कि आप ज्यादा पॉइंट से भी करोगे तो उतना एक्यूरेट बनेगा. सो इसमें मैंने ज्यादा पॉइंट लिए हैं. सो जीरो पे वैल्यू विल बी 1/2 + 1, सो दैट इज 1.5. मैं डेसिमल्स में लिख रही हूँ. इट इज 1.366. यू कैन वेरीफाई देम लेटर. 1/2. 2π/3 पे इट इज बिकमिंग 0. यहाँ पे नेगेटिव वैल्यूज हैं.
सो बस नेगेटिव वैल्यूज आते ही हमें थोड़ा केयरफुली ड्रॉ करना है, कि पॉजिटिव तो हम सीधा सीधा ड्रॉ करते रहेंगे थीटा लाइंस पे, नेगेटिव का टेक्निक हम थोड़ा ध्यान से यूज करेंगे, विच आई टोल्ड यू येस्टरडे. सो लेट्स ड्रॉ दिस वन नाउ. सो लेट्स ड्रॉ द थीटा लाइंस फर्स्ट रफली. सो दिस इज ऑब्वियसली थीटा जीरो, देन वी हैव द लाइन थीटा इज इक्वल टू, सॉरी नॉट वेरी एक्यूरेटली ड्रॉन, बट थीटा इज पाई बाय सिक्स, एंड देन वी हैव the line theta is equal to pi by 4, and then we have theta is pi by 3, this is obviously pi by 2, and then this is theta is 2 pi by 3, this is theta is 3 pi by 4, and this is theta is 5 pi by 6. This is not mandatory to draw these lines, but बहुत easy हो जाता है lines draw करने के लिए, right? तो सबसे बड़ा magnitude यहाँ पे क्या है? 1.5. तो that means सारी values 1.5 से कम ही है, तो आप 1.5 एक standard मान लो कि इतना suppose मेरा 1.5 है, तो this is say magnitude 1.5, तो roughly एक 1.5 magnitude का हम circle draw कर लेंगे, क्योंकि circle means ये 1.5 सारे पॉइंट्स उससे दूर हैं, तो सारे मैग्नीट्यूड 1.5 से कम है, मीन सर्कल के अंदर अंदर आपका जो है कर्व बनेगा. सो लेट्स स्टार्ट मार्किंग द पॉइंट्स इन ऑर्डर. थीटा जीरो पे वी हैव 1.5, दिस इज माय फर्स्ट पॉइंट. अब मैं इनको ऐसे लिख रही हूँ फर्स्ट, राइट? सो दिस इज फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड एंड सो ऑन. रादर देन राइटिंग देयर कोऑर्डिनेट्स, आई एम राइटिंग देम इन द ऑर्डर. पाई बाय सिक्स पे व्हाट इज द मैग्नीट्यूड? 1.366. So it will be inner. यहां तक तो 1.5 है, so somewhere I have to mark less than 1.5. So say roughly this is second point, 1.366. 1.207 is even less, that at pi by 4. So inner, it's turning kind of inner. So this is my third point. My fourth point is at pi by 3, the value is 1. So at pi by 3, the value is 1. So this is my fourth point. At pi by 2, this is 1 by 2. So this is 1. So roughly this one is half. So this is my fifth point. Right. At 2 pi by 3, it is becoming 0. So that means after this sixth, this is the sixth point, right? It has to pass through the pole. So r is equal to 0. So ye pole hi hai jo aapka sixth point hai. Next point is 3 pi by 4 pe. Now you have to be careful. It is a negative value. So 3 pi by 4 पे ये है आपकी लाइन थीटा इज इक्वल टू 3 पाई बाय 4. इस पे आपको मार्क करना है माइनस 0.207. तो मैंने कल आपको टेक्निक बताया था, इजी टेक्निक, कि आप पहले उसके साइन को इग्नोर कर दो. तो थीटा इक्वल्स टू 3 पाई बाय 4 पे पहले हम 0.207 मार्क करेंगे. सो 0.2 विल बी वेरी स्मॉल, बिकॉज इतना हमने हाफ लिया था, इतना डिस्टेंस हमारा हाफ है. सो इट्स वेरी लाइक वेरी वेरी स्मॉल. सो फिर भी विजिबल मुझे आपको दिखाना है, तो आई एम मार्किंग इट हियर. सो दिस इज द पॉइंट ऑन द लाइन थीटा इज इक्वल टू 3 पाई बाय 4 हैविंग मैग्नीट्यूड 0.2, डिस्टेंस 0.2 फ्रॉम द ओरिजिन. बट दिस इज नॉट माय एग्जैक्ट पॉइंट, आई हैव टू टेक इट्स मिरर इमेज, बिकॉज मुझे नेगेटिव मार्क करना है. सो ऑन द सेम लाइन, ये है मेरी लाइन, कौन सी लाइन है, या दिस इज द लाइन थीटा इज 3 पाई बाय 4. ऑन दिस लाइन आई विल बी मार्किंग इट एग्जैक्टली ऑन द ऑपोजिट साइड. तो ये यहाँ पे आएगा मेरा जो सेवेंथ पॉइंट है, राइट? सो आई एम जस्ट चेंजिंग द कलर ऑफ इट. ये जो मार्क किया था टेम्परेरी था, एक्चुअल पॉइंट इज द अदर साइड. देन सिमिलर वी विल डू ऑन 5 पाई बाय 6. ये है माइनस 0.36. सो 5 पाई बाय 6 वाली लाइन पे आप कहीं पे मार्क करोगे 0.3, थोड़ा सा बड़ा है मैग्नीट्यूड में 0.2 से, और बट एग्जैक्ट पॉइंट विल बी द ऑपोजिट ऑफ दिस. सो हियर ऑन दिस लाइन आई विल टेक इट्स मिरर इमेज, राइट? एंड पाई पे इट इज माइनस 0.5. सो थीटा इज इक्वल टू पाई, ये वाली लाइन है. सो थीटा इज इक्वल टू पाई पे 1.5, वो 0.36 से बड़ा है. सो रफली हियर, राइट? So this is my seventh, this is my eighth, this is my ninth. हमने 9 points लिए थे, 8th and 9th. Now I'm just going to
join all of them in order. ये 1-2 लिखने का ये benefit होता है कि बाद में हम confuse हो जाते हैं कि इतने सारे points को देख के, तो ये लिखने का benefit है, आप उनको उसी order में फिर continuous smooth curve से join करोगे, right? So let's join them. Fifth, sixth, seventh, eighth, ninth. So you see the curve. मैं दोबारा नहीं ड्रॉ कर सकती हूँ, इसको खराब हो जाएगा, बट यू सी द फॉलो द डार्क ग्रीन लाइन, सो यू सी द कर्व. नाउ दिस इज माई कंप्लीट कर्व एंड नाउ आई हैव टू यूज सिमेट्री. सो दिस कर्व वाज सिमेट्रिक विद रिस्पेक्ट टू एक्स एक्सिस, सो वट एवर इज हैपनिंग आई हैव टू टेक इट्स रिफ्लेक्शन इन द एक्स एक्सिस. सो लेट मी ड्रॉ विद अनदर कलर, यू विल बी एबल टू सी दैट. सो ये इसका हम रिफ्लेक्शन बना रहे हैं, तो आपका जो फाइनल कर्व है दैट लुक्स लाइक दिस, राइट? आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, राइट? ये आपको प्रैक्टिस से आएगा, ये देखने में आपको ऐसे ही लगेगा कि डिफिकल्ट है या इजी है, आप खुद जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे आपको नहीं पता चलेगा. देखो स्टेप्स वही हैं, टेक्निक वही है, सिर्फ आपको ये प्रैक्टिस करना है कि नेगेटिव आर वैल्यूज कैसे मार्क करनी है. पॉजिटिव तो बहुत आसान है, आपको बस एक स्केल चूज करना है कि इतना मेरा 1.5 है तो बाकी कितने कितने होंगे. आप एक्चुअल स्केल का भी यूज कर सकते हो उसके लिए. उसके बाद सिमेट्री यूज करना है एंड यू गेट योर कर्व. सो नेगेटिव आर को कैसे मार्क करना है मैं फिर से एक बार बता रही हूँ. आप पहले उसका पॉजिटिव मार्क कर लो सेम थीटा लाइन पे, तो पॉजिटिव तो हम सीधा सीधा मूव करते ही जा रहे हैं एग्जैक्टली उसी लाइन पे. नेगेटिव के लिए उसका रिफ्लेक्शन ले लेना है पोल में, मीन सेम लाइन पे. आपको फर्स्ट में हो तो थर्ड क्वाड्रेंट में चले जाओगे, सेकेंड में हो तो फोर्थ में चले जाओगे, थर्ड में हो तो फर्स्ट में आएगा, फोर्थ में हो तो सेकेंड में आएगा. सो यू नो द रिफ्लेक्शंस विद रिस्पेक्ट टू द पोल. सो दिस इज माय फाइनल कर्व. सो देयर इज अ नेम ऑफ दिस कर्व, दिस इज कॉल्ड लिमासॉन विद इनर लूप. यू डोंट नीड टू रिमेंबर द नेम, देयर इज नथिंग लाइक आपको नाम याद रखना है, बट इफ यू कैन सो इट्स लाइक यू ट्राई टू रिमेंबर द थिंग्स इफ यू नो देयर नेम्स, राइट? सो लिमासॉन, बट देयर इज अ इनर लूप यू कैन सी बिकॉज ऑफ दिस. दिस इज कॉल्ड लिमासॉन विद इनर लूप, राइट? So there was nothing, there was no difference in the technique. The curve was turning out to be different, right? So similarly, you can practice now this kind of questions. There will be many limasons, and so ये भी जैसे cardioid भी आपके पास चार बनाए थे मैंने. You see there were four cardioids. दो sin theta वाले थे, दो cos theta वाले थे. cos theta वाले जो है x axis symmetry है, sin theta वाले y axis symmetry है. Similarly ये limasons with inner loops भी ऐसे ही बनेंगे. चार limasons आपको नजर आएंगे, एक ये वाला है, other one is this one, sorry could not draw it much accurate, so that one will be the opposite of this one, right? There will be an inner loop, एक ये बनेगा आपके पास, सॉरी नॉट विजिबल नहीं हो रहा है, बट दिस विल बी जस्ट द ऑपोजिट ऑफ दिस एंड द अदर टू विल बी द वाई एक्सिस वन, साइन थीटा वाले जो होंगे. सो यू प्रैक्टिस दैट, यू हैव दिस क्वेश्चन इन योर ट्यूटोरियल शीट ऑल्सो. सो आई एम मूविंग टुवर्ड्स आवर नेक्स्ट एग्जाम्पल. सो दिस इज आर स्क्वायर इज फोर कॉस थीटा. सो दिस इज अ डिफरेंट क्वेश्चन इन द सेंस that r square is present in this. अभी तक हमने जितने क्वेश्चन किए उनमें r r था. We were given the curve like r is equal to f theta. So what makes this kind of curve special? Because there is r square present. So let's first do the symmetry test. Okay. So symmetry test अगर हम x axis करेंगे तो आपको पता है cos theta present है तो आ ही जाएगी x axis वाली symmetry. Minus theta will be same as cos theta. तो yes, x axis symmetry is there. मैं roughly लिख रही हूँ, means पूरी line नहीं लिख रही हूँ, but you know the meaning, right? और अब हम pole symmetry check करते हैं, because pole symmetry check करने के लिए I told you क्या होता है, अगर ये r theta है, तो pole की symmetry में यहाँ पे क्या होगा? Minus r theta. Theta same रहता है, minus r. जब भी r square present होगा, if you remember मैंने कल आपको बताया था, जब भी r square present होगा, that curve is always going to be symmetric with respect to pole, because on changing r to minus r it's going to definitely remain the same because r square hai wahan pe.
तो पोल सिमिट्री भी इसमें आएगी, इसीलिए मैंने पहले पोल सिमिट्री चेक की है। तो अब दो सिमिट्रीज आ गई हैं, एक्स भी पोल भी, तो y एक्सिस सिमिट्री चेक करने की जरूरत नहीं है, दैट इज ऑल्सो येस। आप पहले y एक्सिस चेक कर लो, वो भी आएगी ही आएगी, राइट right? तो इट्स जस्ट r स्क्वायर है, तो हमें हिंट है कि पोल वाली होती है, हमने वेरीफाई किया और तीनों सिमिट्रीज हैं। सो दिस इज द स्पेशल थिंग अबाउट दिस क्वेश्चन, दैट ऑल थ्री सिमिट्रीज आर प्रेजेंट, राइट। सो दिस वॉज द स्पेशल थिंग। नाउ वॉट इज द सेकेंड स्टेप? सेकेंड स्टेप इज r को हम जीरो डालेंगे, तो r को जीरो डालोगे तो यू विल गेट cos थीटा इज जीरो, सो वही थीटा पाई बाय टू, थ्री पाई बाय टू, सो ये कर्व पास करेगी, सो दीज टू विल बी एक्टिंग एज द टेंजेंट्स एट पोल। या लेट मी गो बैक टू द प्रीवियस क्वेश्चन, उसमें मुझे आपको टेंजेंट्स बतानी थी। हाँ, ये दोनों टेंजेंट्स आए थे 2π/3, 4π/3, सो यू कैन सी दैट एक्चुअली हियर दिस लाइन थीटा इज इक्वल टू 2π/3, दिस लाइन is actually working as a tangent, जो हमारा curve बना है ये वाला। So this line theta is equal to 2π/3 is one tangent, and this line theta is equal to 4π/3 is another tangent at the pole. वो automatically आता है अगर आपने उसको सही draw किया है, and same is here, you will see that these two will be the tangents at the pole. This curve is also passing through the pole. So we got three symmetries, right? Now, what is the benefit now? Third step क्या होता है? हम domain जो है वो choose करते हैं कि theta कहाँ से कहाँ हो। तो यहाँ पे it is sufficient to take theta from 0 to π/2. Why that is so? Because तीनों symmetries present हैं। तीनों symmetries present हैं, तो सिर्फ हम first quadrant में भी draw कर लेंगे curve को, तो सभी quadrants में उसका reflection आ जाएगा। क्योंकि जो first में है वो fourth में भी होगा, क्योंकि कौन सी सिमिट्री है? एक्स एक्सिस सिमिट्री। और जो फर्स्ट में है वो सेकंड में भी होगा, क्योंकि कौन सी सिमिट्री है? वाई एक्सिस सिमिट्री। और जो फर्स्ट में है वो थर्ड में भी होगा, क्योंकि कौन सी सिमिट्री है? पोल सिमिट्री। सो बेसिकली जब सारी सिमिट्रीज प्रेजेंट होती हैं, इफ ऑल थ्री सिमिट्रीज आर प्रेजेंट, सो सफिशियंट टू ड्रॉ द कर्व ओनली इन एनी ऑफ द क्वाड्रेंट। आप किसी भी एक क्वाड्रेंट में बना लो, बाकी में सेम बनेगा। तो किसी भी एक मींस हम डिफॉल्ट फर्स्ट क्वाड्रेंट चूज कर लेते हैं, बिकॉज वो इजी होता है। सो 0 to π/2 में हम इसको ड्रॉ करेंगे, एंड देन वी विल रिफ्लेक्ट इन एवरी क्वाड्रेंट। सो थीटा 0 to π/2 हमें पता है, वो 5 स्टैंडर्ड एंगल्स हम ले लेते हैं यहाँ पे, और ये है हमारे पास ओरिजिनल कर्व विच इज गिवन टू यू इज दिस आर स्क्वायर। नाउ यू हैव टू बी वेरी केयरफुल, जो हमें पॉइंट्स प्लॉट करने हैं अपने एक्स वाई प्लेन में, वो पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स होते हैं आर थीटा, आर स्क्वायर थीटा नहीं होते हैं। तो प्लॉट हमें आर को ही करना है, कर्व चाहे आपको आर स्क्वायर की फॉर्म में गिवन है, बट प्लॉटिंग आर थीटा की ही होगी, राइट। तो जैसे आपको पता है कि अगर आपको सर्कल की इक्वेशन गिवन होती है, तो प्लॉट एक्स कॉमा वाई ही होता है, एक्स स्क्वायर कॉमा वाई स्क्वायर नहीं होता है। सो इसको हम ब्रेक करेंगे, यहां से हम आर की वैल्यू निकालेंगे। यस, सो इफ आर स्क्वायर इज 4 cos थीटा, व्हाट इज आर? यस, आई एम शोइंग द प्रीवियस पेज। इन द प्रीवियस पेज आई शोन दैट देयर आर थ्री सिमेट्रीज प्रेजेंट, and on this curve is passing through pole, and these two lines are the tangents at the pole. Yes, so I'm asking here, we need to convert this into r. So ye ek additional step hai un questions mein jin mein r square present hoga. Yes, so ye plus minus 2 square root of cos theta jo hai ho jayega, right? That is how it is going to be. So ab hame pata hai ki R प्लस माइनस का क्या मतलब होता है। अगर मैं आपको एक पॉइंट दूं, R इज इक्वल टू सपोज आई गिव यू अ पॉइंट 1, π/4 एंड आई गिव यू अ पॉइंट -1, π/4, देन यू नो दैट कि दीज आर जस्ट द मिरर इमेजेस विद रिस्पेक्ट टू पोल। तो पोल की सिमिट्री में ऑटोमेटिकली अगर आप प्लस 1 ड्रॉ करोगे और आप सिमिट्री यूज करोगे, तो नेगेटिव वाला अपने आप प्लॉट होगा ही होगा। आई होप यू आर गेटिंग दिस पॉइंट। आपको सिर्फ प्लॉट करना है इसका एक ब्रांच। ये दो वैल्यूज आ रही हैं प्लस माइनस, बट आर इज इक्वल टू प्लस माइनस इज ऑलवेज जस्ट 1 इज द रिफ्लेक्शन ऑफ द अदर विद रिस्पेक्ट टू पोल। तो इसका सिर्फ एक पिक कर लो, प्लस वाला या नेगेटिव वाला, उसको ड्रॉ कर दो,
and you will get that. Right? So we are picking r is equal to 2 square root cos theta positive 1. क्योंकि मुझे यहाँ पे एक ही point लिखना है. So I'm writing the values now. 2, 1.9, 1.7, 1.4 and 0. Pi by 2 पे क्या है? 0. So let me just draw this curve now finally. Right? So let's just drawing easy है. Table बन गया, उसके बाद बस आपको mark करना है और देखो ये easy रहेगा. Sorry again, because you see इसमें क्या है, सारे values positive हैं, तो आपको negative r की कोई tension नहीं है. तो सबसे बड़ा magnitude है 2, तो 0 पे theta equals to 0 पे you have 2, theta is equal to pi by 6 पे you have 1.9, so you have this line theta is equal to pi by 6, so 2 से कम है, तो थोड़ा inner की तरफ move करेंगे, 1.9, theta is equal to pi by 4, so theta is equal to pi by 4 पे it's 1.7, pi by 3, theta is equal to pi by 3 पे it's 1.4, and pi by 2 पे it's 0, so this is pi by 2, pi by 3, pi by 4, so मैंने 5 values, 5 points plot कर लिए, now just join them. So, वो ऑर्डर में ही किए हैं तो मैंने 1, 2, 3 लिखा नहीं है. राइट, दीज आर योर पॉइंट्स. अब आपको पता है वॉट एवर यू हैव ड्रॉन इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट यू हैव टू ड्रॉ इन ऑल द क्वाड्रेंट्स. सो एक्स एक्सिस सिमेट्री है राइट, और फिर वाई एक्सिस सिमेट्री है, पोल सिमेट्री है, सारी सिमेट्रीज हैं. सो दिस इज योर फाइनल कर्व राइट, दिस विल बी लाइक दिस. Theta is equal to pi by 2 or theta is equal to 3 pi by 2. These both lines are acting as tangents at pole. यही हमने बनाया था, derive किया था. Right? So this question was easy. तो इसमें special क्या था? R square present था, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जब तीनों symmetries आ जाती हैं, तो your domain remains 0 to pi by 2. So let's do one more question of graphing. I don't know कितना question है ये. So this is one sine 2 theta, right? ये it's one question of its kind. ये multiple angle है. And to tell you something, so ये जो सारी curves हैं, yeah, it's also having a name. It's called Lemnis gate. Again to tell you, नाम आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है. So ये इसका भी आप दूसरा version try कर सकते हो. ये 4 तो scalar है. 4 का प्रेजेंस से कुछ नहीं हो रहा है, ये r स्क्वायर की प्रेजेंस से और cos थीटा की प्रेजेंस से इसका ये है. तो आप r स्क्वायर इज इक्वल टू sin थीटा ट्राई करना एंड देन यू सी व्हाट काइंड ऑफ शेप डू यू गेट. एंड दीज आर नॉट सर्कल्स, देयर इज अ डिफरेंस राइट. ये सर्कल नहीं है क्योंकि आप इस कर्व का अगर ये इसका सिर्फ पॉजिटिव एक साइड देखो, मीन सिर्फ इतना पार्ट देखो, तो आप इसको अगर कार्टेशियन में कन्वर्ट करोगे तो यू विल नॉट गेट द इक्वेशन ऑफ सर्कल. सो डोंट गेट कंफ्यूज्ड. जो r is equal to 2 cos theta बनाया था वो सर्कल था और ऑब्वियसली वो सिर्फ एक ही सर्कल था उसकी, क्योंकि y एक्सिस सिमेट्री नहीं थी. बट ये सर्कल नहीं है. सो दिस वन साइड वन ब्रांच ऑफ दिस इज आर पॉजिटिव, अदर ब्रांचेस आर नेगेटिव. सो बट दे आर नॉट सर्कल्स, दे शुड नॉट लुक लाइक सर्कल्स, क्योंकि हम रफली बना रहे हैं सो हमें लगता है कि वो सर्कल बना है बट एक्चुअली इट्स नॉट. Okay, so let's move to the next question. R is equal to sine 2 theta. Okay, so test the symmetries. So I'm giving you all 1 to 2 minutes to tell me the answer of this question. Symmetries. आपको मुझे symmetries बतानी है. कौन सी symmetries हैं इसमें? कौन सी है? Y है, X है, pole है. कौन सी symmetry है? ये आपको मुझे बताना है. So all of you are having 2 minutes. In between, if anybody is having any doubt, then please ask. R is equal to sine 2 theta ki mujhe aapko symmetries batani. This is the last question of graphing we are doing. Iske baad hum back to apna jo main chapter multiple integrals hai, usme shift kar jayenge.
Yes, Pranshu, what's your doubt in this question? Half plus cos theta. You can unmute yourself, Pranshu, and tell me, ask the doubt. नहीं मैम, हो गया. बस मैं ये देख, ये टुवर्ड्स लेफ्ट है, टुवर्ड्स राइट है. हाँ, मतलब मैं देखो जो आपको ये एडिशनल चीजें बताती हूँ, ये सिर्फ इसके लिए कि आपको ये, मतलब आइडेंटिफिकेशन रहे, हमारे दिमाग में रहे, बट आपको ट्राई नहीं करना है इसको याद रखने का. आपको टेक्निक को मास्टर करना है कि कोई भी रैंडम कर्व अगर आपको मिले तो यू शुड बी एबल टू ड्रॉ, राइट? ओके, सो आई एम मूविंग अहेड टू द क्वेश्चन विच वी आर डूइंग. आर इज इक्वल टू साइन टू थीटा. Yes. So, first answer is, okay, one by one. Does it have x-axis symmetry? X-axis symmetry के लिए हमें check करना होता है, ये r theta, ये r minus theta. दूसरी option होती है minus r pi minus theta. So, r minus theta अगर हम करेंगे तब तो नहीं आएगी. But अगर हम ये वाला try करें minus r pi minus theta. Yes, ma'am. तो यू विल गेट 2 पाई माइनस 2 थीटा आ जाएगा ना, क्योंकि 2 है. तो यही डिफरेंस है. अब 2 थीटा होने से 2 पाई माइनस 2 थीटा हो गया है वो. तो 2 पाई माइनस 2 थीटा विल लैंड यू इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, वहां पे जो वी नो दैट इज साइन 2 पाई माइनस 2 थीटा इज एक्चुअली साइन 2 थीटा. सो वी नो दैट. सो सॉरी व्हाट आई डिड, ये पॉइंट के कोऑर्डिनेट 2 पाई माइनस थीटा नहीं, 2 थीटा नहीं होता, वो नेगेटिव ही रहता ना. सॉरी, या सॉरी, या दिस इज नेगेटिव, या हम फोर्थ क्वाड्रेंट में ही है. हाँ हाँ, सो ये नेगेटिव रहेगा. या थैंक यू. सो ये आ जाएगा आपके पास, विच इज द सेम एज ओरिजिनल कर्व. सो दैट मीन्स वी गॉट एक्स एक्सिस सिमेट्री. सो दैट इज वाई जो मैंने आपको कल बताया था कि जैसे ही हमें साइन थीटा नजर आता है हम कहते हैं अच्छा इसकी तो वाई एक्सिस सिमेट्री होगी, एक्स नहीं होती है. बट यू सी द प्रेजेंस ऑफ साइन 2 थीटा इज मेकिंग दिस ऑल्सो सिमेट्रिक अबाउट एक्स एक्सिस. सो दैट इज वाई वो कुछ ऐसे, मतलब फिक्स्ड भी नहीं करना है अपने माइंड में कि साइन को देखा, वो साइन थीटा के लिए एप्लीकेबल है. It's not applicable for 2 theta. So, हमने check किया, so we got the x-axis symmetry. और y-axis symmetry check करेंगे, तो y-axis symmetry है कि नहीं है, ये भी आ जाएगी. So, all of you can verify. y-axis symmetry के लिए एक तो आप यही try करोगे, r pi minus theta, इससे नहीं आएगी. जो दूसरा होता है minus r minus theta, उससे आ जाएगी. Minus r sin minus theta. So, इससे आपके पास y एक्सिस सिमिट्री भी आ जाएगी. और दो सिमिट्रीज आ गई तो तीसरी ऑटोमेटिकली उसके पास है. सो ये क्वेश्चन में भी हमारे पास तीनों सिमिट्रीज हैं, x, y और पोल. सो सिंस वी हैव 3 सिमिट्रीज, सो मूविंग टू नेक्स्ट स्टेप. सो स्टेप नंबर 2 टेल्स यू r को 0 डाल के देखना है. r को 0 डाला, सो यू गेट साइन 2 थीटा इज इक्वल टू 0. सो साइन 2 थीटा इज इक्वल टू 0 मीन्स 2 थीटा इज 0 और पाई, क्योंकि विद इन अ पीरियड ऑफ 0 टू 2 पाई हमारे पास ये दो वैल्यूज होती हैं, तो थीटा 0 एंड पाई बाय 2. सो ये दोनों विल बी द टेंजेंट्स एट पोल. नाउ वर्किंग ऑन द सिमिलर लाइंस, प्रीवियस क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था जब तीनों सिमिट्रीज प्रेजेंट होती हैं तब हमें ये डोमेन चूज करना है, सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट, क्योंकि जो भी फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा बाकी सब क्वाड्रेंट्स में सेम होगा. सो लेट्स डू दैट. सो दिस इज थीटा, दिस इज साइन 2 थीटा. यहाँ पे स्क्वायर रूट वगैरह कुछ नहीं लेना क्योंकि आर ही है, आर का स्क्वायर नहीं है. सो चार वही स्टैंडर्ड हम एंगल्स ले लेते हैं. जब हमें 5 ही वैल्यूज, मतलब सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट प्लॉट करना है फिर तो ये फिक्स्ड है स्टैंडर्ड, यही 5 एंगल्स पे हम करते हैं. आप एडिशनल भी कर सकते हो. 0.866, 1.8660. अभी वैल्यू ध्यान से करना है. ये साइन 2 पाई बाय 6 होगा, सो साइन पाई बाय 3 बन जाएगा. साइन पाई बाय 4 तो साइन 2 पाई बाय 4 होगा, राइट? एंगल पाई बाय 4 है बट यहाँ पे उसको 2 से मल्टीप्लाई किया गया है, तो वो चीज का आपको ध्यान रखना है. दिस इज द वैल्यू ऑफ थीटा, फिर आपको साइन 2 थीटा इवेल्युएट करना है. सो यू गेट टू सी दीज वैल्यूज. सो अब आपको पॉइंट्स प्लॉट करने हैं. 0 पे 0, तो मींस आप यहां से स्टार्ट होगे. थीटा इज इक्वल टू 0 पे, तो दिस इज माय फर्स्ट पॉइंट. पाई बाय 6 पे, तो थीटा इज इक्वल टू पाई बाय 6 पे 0.866. सो रफली
ड्रॉ कर लेते हैं. पाई बाय फोर पे वन यूनिट है, सो पाई बाय फोर. अब मैं लाइन नहीं ड्रॉ कर रही हूँ, बट आई नो कि बिगर थोड़ा मैग्नीट्यूड मुझे चाहिए. तो वो देखो बाहर की तरफ जा रहा है. अगर सेम होता तो सर्कुलर शेप में होता, अंदर होता तो हम थोड़ा इनर मार्क करते, बट वो वन मैग्नीट्यूड है तो थोड़ा बाहर जाएगा. पाई बाय थ्री पे फिर 0.866, सो दिस विल बी पाई बाय थ्री रफली 0.866. और पाई बाय टू से फिर से जीरो. सो दिस इज फर्स्ट पॉइंट, सेकेंड पॉइंट, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ पॉइंट अगेन मैचेस विद द फर्स्ट पॉइंट. सो दिस क्लियरली, अगर हम इनको ज्वाइन करेंगे, आई विल गेट दिस वन. इट्स लाइक पेटल ऑफ अ रोज, राइट? ये ध्यान रखना है, ये अब ये नहीं है. इट्स ओके, इट्स एक्चुअली लाइक दैट, बट यू हैव टू ड्रॉ इट वेरी केयरफुली दैट इसको इस क्वाड्रेंट से बाहर नहीं निकालना है. आपको इसको ऐसे गलत ऐसे नहीं ड्रॉ करना है. आपको यहीं से इसको विद इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट ओनली आप दोबारा से जीरो पे ही जा रहे हो. सो दिस इज द कर्व विच यू आर गेटिंग. अब सिमेट्री यूज करेंगे तो बाकी सब क्वाड्रेंट में सेम हम जो है ड्रॉ कर देंगे. सो दिस इज एक्चुअली अ काइंड ऑफ, इसको रोज बोलते हैं. सो ये साइन टू थीटा का कर्व जो है आपके पास आ गया है, राइट? सिमेट्री है उसकी सभी क्वाड्रेंट्स में. सो दैट वाज ऑल अबाउट ग्राफिंग. अब इसके लिए यही मैं आपको बताऊंगी कि आप जितनी इसके प्रैक्टिस करोगे ये आपको उतना ही अच्छे से आएगा, राइट? क्योंकि स्टेप्स यही है, इसके अलावा कुछ नहीं है. सो आई एम मूविंग अहेड. अब हम इसको कनेक्ट करेंगे दोबारा से अपने चैप्टर के साथ, विच वॉज अवर मेन चैप्टर, द मल्टीपल इंटीग्रल्स. सो मल्टीपल इंटीग्रल्स में now what kind of question you are given, you know that aapko usme double integral evaluate karna hota tha. main recall kara rahi hu aapko, ya dy dx hota tha ya dx dy, wo hume pata hai ki kis order ko kaise handle karna hai over some region r, where r is called the region of integration. So now what kind of question they will give you, that convert cartesian to polar and then evaluate the integral. Means geometrically abhi bhi ye kya represent karega, volume, right? But ab aapko bas usko cartesian system mein solve nahi karna hai, aapko usko polar mein convert karke solve karna hai. So why this is so, aisa kyun means wo kyun bol rahe hain aapko polar mein convert karne ke liye. So you will see this from the examples. कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स होंगे कि कार्टेशियन में उनका इंटीग्रेशन करना विल बी लाइक काइंड ऑफ डिफिकल्ट और ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल, बिकॉज वी डू नॉट हैव वेरी मच एफिशिएंट टेक्निक्स फॉर इंटीग्रेशन. तो उसको कई बार पोलर में कन्वर्ट करके वो बहुत आसान बन जाएगा. सो दैट इज वाई दे विल टेल यू टू कन्वर्ट टू पोलर एंड देन इवेल्युएट द इंटीग्रल. तो आई एम गोइंग टू टेल यू द फॉर्मूला कि ये जो इंटीग्रल होगा आपका कार्टेशियन में, यहाँ पे dy dx हो या dx dy हो, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, इसका पोलर में इक्विवेलेंट फॉर्मूला क्या बनेगा. तो हमें कन्वर्जन फॉर्मूला तो पता है, x किस रिप्लेसमेंट होती है r cos थीटा से, y इज रिप्लेस्ड विद r sin थीटा. तो पहले तो जो ये फंक्शन है इसमें x विल बी डायरेक्टली रिप्लेस्ड विद r cos थीटा, y विल बी डायरेक्टली रिप्लेस्ड विद r sin थीटा. तो जहां जहां x होगा उसको r cos थीटा डाल देंगे, जहां जहां y होगा उसको r sin थीटा. What is a replacement of this? dy dx or dx dy will be replaced with r dr d theta. तो ये formula की derivation है. It's actually a theorem. But क्योंकि हम theorem के proofs नहीं कर रहे हैं, so you kind of have to remember this, कि ये formula आपको याद ही रखना है कि cartesian से polar में हम जाते हैं. So this happens. So dy dx gets replaced with r dr d theta, not just dr d theta, because अब आपके यहाँ पे भी एक डबल इंटीग्रल ही है, दो वेरिएबल्स हैं, आर एंड थीटा हैं. तो इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू आर और इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू थीटा होगी, बट दिस इज आर डी आर डी थीटा. एंड वन मोर थिंग, जैसे यहाँ पे आई गेव यू द चॉइस कि आप चाहे डीवाई डीएक्स से सॉल्व कर लो, चाहे डीएक्स डीवाई से, क्योंकि हमें दोनों टेक्निक से सॉल्व करना आता है. हमें पता है कि अगर डीवाई डीएक्स होगा तो इनर लिमिट्स वाई की होंगी, और अगर dx dy होगा तो इनर लिमिट्स x की होंगी. हमें पता है दोनों ऑप्शंस हैं वहां पे, बट यहाँ पे पोलर में ये ऑर्डर क्या है,
फिक्स्ड, बिकॉज यूजली आपको जो पोलर कर्व्स गिवन होंगी वो आर एज अ फंक्शन ऑफ थीटा गिवन होता है, ना कि थीटा एज अ फंक्शन ऑफ आर. कार्टीजियन में तो इजी होता है कि अगर आपको y इज इक्वल टू एफ एक्स गिवन है, आप वहां से x एज अ फंक्शन ऑफ y निकाल सकते हो, तो हम x की भी इनर लिमिट्स निकाल लेते होते हैं. बट यहाँ पे इट्स डिफिकल्ट टू फाइंड थीटा इन टर्म्स ऑफ r, एंड दिस इज नॉट द ओनली रीजन. यू कैन से इट्स द कॉम्प्रिहेंडेड इन दैट सेंस कि r, जैसे हमने कर्व्स ड्रॉ करी हैं, अब मैं सेम क्वेश्चन आपको थीटा को r की टर्म्स में दे दूं और फिर आपको कहूं कि r की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज लो और उसके कॉरेस्पॉन्डिंगली थीटा प्लॉट करो, इट इज बिकमिंग एक्सट्रीमली डिफिकल्ट इन दैट सेंस बिकॉज r की वैल्यूज की कोई रेंज नहीं है. आर यू गेटिंग दिस पॉइंट? थीटा की तो एक रेंज है कि 0 to 2π में ही रहना है, तो हम उसमें चूज कर लेते हैं कि ये वैल्यूज ले लेते हैं, बट आर हम अपनी तरफ से कैसे चूज करेंगे कि और फिर थीटा निकालेंगे, सो द ऑपोजिट बिकम्स डिफिकल्ट. सो दैट इज व्हाई इनर लिमिट्स हमेशा इसमें आर की होंगी, आउटर लिमिट्स थीटा की होंगी. सो ये जो इनर लिमिट्स विल बी द वेरिएबल लिमिट्स, वो इंटीग्रेशन का रूल सेम रहेगा. सो यहाँ पे कुछ फंक्शन होगा आर इज इक्वल टू जी वन थीटा, यहाँ पे कुछ फंक्शन होगा इनर लिमिट्स वेरिएबल लिमिट्स, और आउटर लिमिट्स किसकी होंगी? थीटा की. सो थीटा की, क्योंकि आउटर लिमिट्स हमेशा क्या होती हैं? कांस्टेंट. वो रूल अभी भी है, डबल इंटीग्रल तो तभी सॉल्व होगा, आउटर लिमिट्स आर कांस्टेंट और जो इनर लिमिट्स हैं वो आपकी हैं वेरिएबल लिमिट्स. वेरिएबल, सो आर इज ऑलवेज अ फंक्शन ऑफ थीटा. सो दिस इज समथिंग. अब आपको ये अपना कोई भी क्वेश्चन होगा उसको इस फॉर्म में लेके आना है, उसके बाद वो सॉल्व होगा. अब इस फॉर्म में ये कैसे पहुंचेगा? आपको ये गिवन होगा, आपको कार्टीजन इंटीग्रल गिवन होगा, आपको उसको पोलर में कन्वर्ट करना है और उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करना है, राइट? और फॉर्मूला ये लगेगा. सो लेट्स क्विकली डू वन क्वेश्चन, सो आपको क्लियर हो जाएगा हाउ वी आर गोइंग टू डू दैट. दिस इज नॉट डिफिकल्ट, बट यू जस्ट नीड टू बी क्लियर विद द बेसिक ऑफ द कन्वर्जन्स. सो दिस इज द स्टेटमेंट विच आई एम गिविंग यू. इवैल्यूएट द डबल इंटीग्रल ई raised to power x square plus y square dy dx by converting into polar coordinates system and where r क्या है? वो वही चीज है, या तो directly limits आपको दे देंगे या फिर r की as a region आपको definition दी जाएगी. So where r is the region bounded by x-axis and y is equal to square root 1 minus x square. Actually यहाँ पे लिखा है सेमी सर्कुलर रीजन, इसमें ऐड कर लो. तो ये आपको पता है कि आपको रीजन तो स्केच करना ही पड़ेगा. एक्सप्लिसिटली वो नहीं बोल रहे हैं स्केच द रीजन, बट वी हैव टू स्केच द रीजन टू फाइंड द लिमिट्स. तो हमें क्या करना है, इसको पहले रीजन को ड्रॉ करना है और फिर वहां से लिमिट्स निकालनी है. कौन सी लिमिट्स निकालनी है? ये वाली आर की एज फंक्शन ऑफ थीटा और थीटा की, क्योंकि ये दोनों लिमिट्स निकल गए. उसके बाद ये तो फिक्स्ड ही है, अंदर तो हमेशा यहाँ आर डी आर डी थीटा लिखा जाएगा और फंक्शन में हमेशा ये लिखा जाएगा. सो वी नो दैट दिस वन इज इक्वलेंट टू ई रेज टू पावर. अब एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर क्या बनेगा? अगर आप एक्स को आर कॉस थीटा डालोगे, y को r sin theta डालोगे, so what is going to be x square plus y square? r square. Everybody knows that. So ये बन गया e raised to power r square और dy dx will be replaced with r dr d theta. तो ये जो अंदर है integrand और ये dy dx, इसकी तो हमेशा replacement सीधी आप कर दो. अब question हमेशा challenging होगा limits निकालने के लिए. तो आपको limits निकालने के लिए all of you know हमें region को क्या करना पड़ेगा? स्केच करना पड़ेगा. सो रीजन इन्होंने गिवन है, क्या रीजन है? सेमी सर्कुलर रीजन है, बाउंडेड बाय द एक्स एक्सिस एंड वाई इज इक्वल टू दिस. सो हमें पता चल गया है कि ये सेमी सर्कुलर रीजन है, बट वी नो सर्कल का रेडियस क्या है, वो यहां से पता चल जाएगा. सो एक्चुअली ये हमारा सर्कल का रेडियस है. सो दिस इज सर्कल विद सेंटर एट 0, 0 एंड रेडियस 1 unit. सो दिस इज द कंप्लीट सर्कल, बट रीजन कौन सा है? सेमी सर्कुलर. तो ये एक्स एक्सिस और इस कर्व में बाउंडेड है. तो ये वाई कौन सा है? प्लस वाला है. तो हमें पता है कि वाई का पॉजिटिव पार्ट मींस ऊपर
और ये y का नेगेटिव पार्ट जो होती है वो लोअर वाला सेमी सर्कल होता है. सो इस सेमी सर्कल के बीच में और x एक्सिस के बीच में कौन सा रीजन बाउंडेड है? ये वाला, राइट. अब सेम क्वेश्चन में अगर यहाँ पे नेगेटिव लिखा होता तो ये नीचे वाला रीजन होना था, राइट. सो बट हमें पॉजिटिव वाला गिवन है. सो पहला स्टेप वही. अब फिर से यू कम बैक टू द सेम थ्योरी कि आपको एक इंटीग्रल सॉल्व करना है तो पहला स्टेप हमेशा है रीजन को एक्यूरेटली ड्रॉ करना. सो रीजन एक्यूरेटली ड्रॉ हो गया. नाउ द क्वेश्चन राइजेस, आपको लिमिट्स फाइंड करनी है. अब उन क्वेश्चंस में क्या होता था कि हमें वाई की लिमिट्स फाइंड करनी होती थी तो हम वर्टिकल लाइन ड्रॉ करते थे, और x की लिमिट्स फाइंड करनी होती थी तो हम हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते थे. तो यहाँ पे हमें ना y की लिमिट्स फाइंड करनी है ना ही x की लिमिट्स फाइंड करनी है. हमें पहले r की लिमिट्स फाइंड करनी है, एक अपर लिमिट होगी एक लोअर लिमिट होगी, और एक थीटा की भी लिमिट्स फाइंड करनी है. तो पहले हम r की लिमिट्स फाइंड करेंगे. सो व्हाट इज द वे ऑफ फाइंडिंग द लिमिट्स ऑफ r? y के लिए वर्टिकल लाइन, x के लिए हॉरिजॉन्टल लाइन. आर हमेशा मेजर होता है पोल से एज अ डिस्टेंस. सो आर की लिमिट्स हमेशा ऐसे ही फाइंड होंगी. आपको पोल से स्टार्ट होते हुए लाइन ड्रॉ करनी है, डायरेक्टेड लाइन लाइक काइंड ऑफ एन एरो पासिंग थ्रू योर रीजन ऑफ इंटीग्रेशन, और उसका एंट्री पॉइंट और एग्जिट पॉइंट नोट करना है. जैसे हम वहां पे करते थे वाई एक्सिस के लिए जो भी रीजन बना तो हम एक वर्टिकल लाइन बनाएंगे. सपोज ये रीजन होता था तो हम एंट्री और एग्जिट पॉइंट नोट करते थे. यहाँ पे भी वही है, बट आर जो है आर का क्योंकि नोशन है इट्स द डिस्टेंस फ्रॉम द पोल, तो आपको पोल से लाइन स्टार्ट करनी है और डायरेक्टेड आउटवर्ड्स करनी है एंड नोट करना है आपके रीजन में उसका एंट्री पॉइंट और एग्जिट पॉइंट. सो पोल क्योंकि आपका रीजन पॉजिटिव ऊपर ही है, वाई एक्सिस के ऊपर ही है, एक्स एक्सिस के ऊपर, सो आपकी आर इज इक्वल टू जीरो इज अ लोअर लिमिट, बिकॉज आपका जो ये लाइन आपने ड्रॉ की है डायरेक्टेड, ये आर इज इक्वल टू जीरो से ही स्टार्ट हो रही है, पोल से ही स्टार्ट हो रही है. तो अगर आपका रीजन ऑफ इंटीग्रेशन पोल को इंक्लूड करता है तो आर की लोअर लिमिट हमेशा जीरो होगी. आई रिपीट दिस, अगर आपका रीजन ऑफ इंटीग्रेशन पोल को इंक्लूड कर रहा है तो आर की लोअर लिमिट हमेशा जीरो होगी, राइट. इन क्वेश्चन में एक मैं आपको चलो एक पॉइंट बताती हूँ इसके बाद. ये आपका क्या बना? एग्जिट पॉइंट. ये आपका बना एंट्री पॉइंट, ये आपका बना एग्जिट पॉइंट. सो कैन यू टेल मी द एग्जिट लिमिट? एग्जिट कहाँ पे हो रहा है, कौन सी कर्व पे? ये वाली कर्व पे. बट मुझे इसको नहीं लिखना है यहाँ पे, मुझे इसका इक्विवेलेंट वर्जन चाहिए आर की फॉर्म में, आर थीटा की फॉर्म में. ये कौन सी कर्व बनेगी? क्योंकि मुझे वाई लिखना होता तो हम वाई नहीं लिखेंगे ना, मुझे आर की लिमिट्स चाहिए. तो आर की लोअर लिमिट इज क्लियर जीरो, क्योंकि पोल यहां से स्टार्ट हो रही है आपकी लाइन. अपर लिमिट बस मुझे आपको बतानी है. आपको एग्जिट पता है कौन सी कर्व पे हो रहा है, सर्कल पे, सर्कल की इक्वेशन पे. तो उसका इक्विवेलेंट आर, उसका इक्विवेलेंट पोलर कर्व क्या है? व्हाट इज द इक्विवेलेंट पोलर कर्व ऑफ दिस? तो इसीलिए अब यहाँ पे आपके कन्वर्जन फॉर्मूलास काम आएंगे. सो यू नीड टू टेल मी. इस कर्व का मुझे इक्विवेलेंट पोलर y इज इक्वल टू स्क्वायर रूट 1 माइनस x स्क्वायर का पोलर में इसकी कर्व क्या बनेगी? R इज इक्वल टू 1, वी नो ये तो सबसे आसान होता है. सर्कल का इक्विवेलेंट हमेशा R इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट. ये हमने सबसे पहले किया था कल ग्राफिंग में कि जब भी R इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट आए इट्स ऑलवेज अ सर्कल. उसके बाद थीटा की वैल्यू से डिसाइड होता है कि वो फर्स्ट क्वाड्रेंट है, सेकंड है, सेमी सर्कल है, फुल सर्कल है, वो थीटा से डिसाइड हो जाता है. बट आर इज इक्वल टू ए इज ऑलवेज अ सर्कल, आर इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट. तो जब भी इन क्वेश्चंस में, ये पोलर कन्वर्जन वाले में, आपकी जो बाउंड्रीज हैं वो सर्कुलर हैं या सेमी सर्कुलर हैं, तब आपका जो भी है मीन्स बाउंड्री इज अ सर्कल, द कर्व इज अ सर्कल, तो द लिमिट्स ऑफ आर आर ऑलवेज गोइंग टू बी कॉन्स्टेंट. जैसे कार्टीजियन में हमें याद था कि जब भी रेक्टेंगुलर रीजन होगा तो एक्स और वाई की लिमिट्स कॉन्स्टेंट होती हैं, बिकॉज वो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन से बनता है. तो यहाँ पे भी पोलर में
जब भी आपके पास सर्कुलर रीजन्स बनेंगे, सर्कुलर में सेमी सर्कुलर भी काउंट होगे राइट, तो उसमें हमेशा आर की वैल्यू कॉन्स्टेंट होगी. इन जनरल आर शुड बी अ फंक्शन ऑफ थीटा राइट, बट फॉर सर्कुलर और सेमी सर्कुलर रीजन वो ऑटोमेटिकली कॉन्स्टेंट आएगा. सो द अपर लिमिट ऑफ आर इज इक्वल टू 1. नाउ जस्ट टेल मी द लिमिट्स ऑफ थीटा, देन आई विल स्टॉप. यू नीड टू टेल मी द लिमिट्स ऑफ थीटा. No, will it be from 0 to pi? Yes, तो हमेशा ऐसे ही होगा. थीटा के लिए कभी भी अलग से कुछ कैलकुलेशन करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी. वो जब आपने रीजन एक्यूरेट बनाया है, आपको वहीं से दिख जाएगा कि जितने पॉइंट्स आपके रीजन में आ रहे हैं वो कितना थीटा है. तो थीटा वी नो मेजर्ड फ्रॉम ऑलवेज अ पॉजिटिव एक्स एक्सिस, सो क्लियरली 0 टू पाई तक ही आप जा पा रहे हो. मैम आर इक्वल्स टू 1 कैसे आया था? R is equal to 1 आया था कि हमें ये लाइन ड्रॉ करनी है पोल से स्टार्ट करते हुए और आपके रीजन ऑफ इंटीग्रेशन से पास करते हुए. उसका आपको एंट्री पॉइंट नोट करना है और एग्जिट. एंट्री तो क्लियर है कि पोल से ही हो रही है लाइन स्टार्ट, तो R is equal to 0 is your lower limit. एग्जिट हो रहा है सर्कुलर बाउंड्री पे. बस इन क्वेश्चंस में यही चैलेंजिंग है ना. कार्टेशियन में क्या होता था, जो भी सर्कुलर बाउंड्री होती थी हम सीधा लिख देते थे y की वही लिमिट है, या उसको x में कन्वर्ट कर देते थे x इन टर्म्स ऑफ y. यहाँ पे बस आपको ये एडिशनल स्टेप करना पड़ेगा, क्योंकि जो बाहर वाली कर्व होगी इट विल ऑलवेज बी गिवन टू यू इन कार्टेशियन सिस्टम. तो सॉरी, तो यू हैव टू कन्वर्ट इट इनटू पोलर. और सबसे आसान कर्व होती है सर्कल, जिसका पोलर वर्जन होता है R is equal to constant. क्योंकि हमें पता है ये सर्कुलर बाउंड्री है, तो हमें सिर्फ रेडियस पता होना चाहिए. रेडियस सर्कल का कितना है 1, सो R is equal to 1. आपको इन क्वेश्चंस में कन्वर्ट करके देखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी सर्कुलर बाउंड्री में. इट्स ऑलवेज R is equal to constant. तो जैसे अगर ये कर्व होती y is equal to square root 4 minus x square, तो R क्या होता 2, राइट, बिकॉज ये 4, 2 का स्क्वायर है. वी नो अगर हम इसको इक्विवेलेंट लिखेंगे, x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर इज 4, सो 4 इज बेसिकली r स्क्वायर, सो r इज 2. अगर सर्कल है तो, सर्कल के अलावा कोई और कर्व है वो देखेंगे हमने कैसे करना है, वो उस तरह के क्वेश्चन भी हम करेंगे, बट सर्कल के लिए इट्स ऑलवेज जस्ट द r इज इक्वल टू द रेडियस. एंड नाउ सो दिस इज योर इंटीग्रल, अब आप इसको सॉल्व कर सकते हो. सो वी विल कंटिन्यू दिस इन द नेक्स्ट लेक्चर. और क्वेश्चंस करेंगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा. अभी तो ये सिंपल क्वेश्चन था, इसमें सिर्फ सर्कुलर रीजन था. विल डू 1-2 मोर एग्जांपल्स एंड देन दिस विल बी क्लियर टू यू, राइट. सो आई विल सी यू ऑन सैटरडे इन द नेक्स्ट क्लास. मीनवाइल यू प्रैक्टिस डूइंग द ग्राफिंग क्वेश्चंस. ओके, थैंक यू.